आपने कभी सोचा है कि एक छोटी सी चीज जैसे धूल का पार्टिकल इतना बड़े रिएक्शन कैसे ला सकता है? हाँ, हम स्नीजिंग की बात कर रहे हैं। जब आपका नाक कोई इरिटेंट डिटेक्ट करता है तो दिमाग तुरंत सिग्नल भेजता है। ये सिग्नल आपकी बॉडी को तैयार करता है और डायफ्राग्राम और चेस्ट मसल जोरदार कॉन्ट्रैक्शन शुरू करते हैं। फिर आप हवा को 30 से 40 माइल्स पर आवर की स्पीड से बाहर निकालते हैं, जो थाउजेंड्स ऑफ टाइनी ड्रॉपलेट्स के साथ इरिटेंट्स को बॉडी से बाहर निकाल देती है। ये आपके लिए ज़रूरी है। कभी स्नीजिंग को मत रोके, क्योंकि ये आपके बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है जो आपको हेल्दी रखता है। अगली बार जब स्नीज करें, याद रखिए ये आपके बॉडी का नेचुरल प्रोटेक्शन है।